क्या आप जानते हैं भारतीय रेलवे की ट्रेनों में बिजली कब आई? शुरुआत में भारत की ज्यादातर ट्रेनें भाप इंजनों से चलती थीं, लेकिन बढ़ती भीड़ और तेज रफ्तार की जरूरत ने रेलवे को नई दिशा दी। 1925 में पहली बार भारतीय रेल ने मुंबई के पास इलेक्ट्रिक ट्रेन चलाई। यह भारत के रेल इतिहास का बड़ा मोड़ था। धीरे धीरे देश भर में रेलवे लाइनों का विद्युतीकरण शुरू हुआ। इससे ट्रेनें ज्यादा तेज, सस्ती और पर्यावरण के लिए बेहतर बन गईं। आज भारतीय रेलवे का अधिकांश ब्रॉड गेज नेटवर्क बिजली से चल रहा है, जिससे हर दिन करोड़ों यात्रियों की यात्रा और भी स्मूथ हो गई है। सोचिए, भाप से बिजली तक का यह सफर कितना क्रांतिकारी रहा है।